हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं एक बार फिर हाज़िर हो गई हूँ आपको अनबॉक्सिंग करने के लिए, दिखाने के लिए कि मेरी जो प्रोडक्ट आई है वो काफ़ी प्यारा प्रोडक्ट है और मुझे मेरा फेवरेट है। मैंने इसे कैश करो से जाकर मिंत्रा की वेबसाइट से ख़रीदा है और मुझे कैश करो पर से ऑर्डर करने पर ये तो बहुत अफोर्डेबल प्राइस में पड़ा एंड 501 रुपीज़ में पड़ा और फिर मुझे 100 रुपीज़ का कैश बैक भी आ गया। कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है गाइस, आप देख सकते हैं मैंने कोई लिंक वगैरह नहीं डाल रखा है। अगर आप कैश करो से करते हैं ऑर्डर तो फिर आपको ना काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है। इसलिए मैं देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ प्राइस 515 रुपीज़ में पड़ा है 800 का पाउडर।